अरे देख खसाई के भाव इतना जल्दी हमरे लगा की। अरे खसिया नहीं रुका था। नहीं रुका था, पता नहीं कौन खांसी होती है। दवाई लेने अरे वहाँ कहाँ गए बाबू? अब तक गिरे रहे। अरे यार तो कौन खांसी में 3-4 दिन से सही नहीं हुआ था। और क्या लावे थे बताओ। अरे अगेन जल्दी आ। अरे दादा अरे उतार, वहाँ कहाँ फंस गए बाबू? उतार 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 उतार। अरे उस्ताद पूरी तरह से गायब हो जाएगा इसके बीचों बीच। अरे तब उतरना काहे लगा है? यहाँ नहीं उस्ताद। अरे वहाँ कहाँ चला गया बाबू? रुक जा, वहीं रहे। अरे यार ये खांसी वाले चाचा भी ना। कहाँ गए बाबू? पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करना भाई लोग।